भैया लगता है वहाँ पढ़ते थे कि कुछ नहीं पढ़ते थे? वहाँ तो कंप्यूटर से रिलेटेड पढ़ते थे, यहाँ चीटी के पर ये नहीं पढ़ाया गया, तो सर से पूछेंगे इस बार। शायद बायोलॉजी नहीं पढ़ाते। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो देखो देखो। अब देखते हैं, संभल करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा एक्सटेंशन बोर्ड किधर है। एक्सटेंशन बोर्ड, अरे ये है हमारा एक्सटेंशन बोर्ड। पार्टनर, ये एक्सटेंशन बोर्ड कहाँ से लेकर आए हो? अरे भाई नहीं पता क्या? नहीं पता। अरे भैया लखनऊ के चोर बाजार से लाया हूँ। लखनऊ के चोर बाजार से? क्या यार पार्टनर बात कर रहे हो? लखनऊ के चोर बाजार से खरीद के लाया हूँ। जानते हो कितने रुपए में खरीद के लाया हूँ? कितने में? 474 रुपए का खरीद के लाया हूँ। अरे इसको 420 में ले आते ना, इससे अच्छा कितना में ले आए हो? नहीं भैया 474 रुपए का मैं खरीद किसको लाया हूँ, चोर बाजार से, वो भी दिख ही रहा है, वैसे वो चोर जैसा दिख ही रहा है देखने में। चोर बाजार से लाए हो, चलो ठीक है। जानते हो आरके कंपनी का है ये। आरके कंपनी का? हाँ भैया। अरे वो कंपनी ज़्यादा नहीं चलती, उस कंपनी का ना लाने इस बात है। चलो ठीक है भैया। मैं एक्सटेंशन बोर्ड हूँ, मेरा काम है 240 वोल्ट करंट देना। एसी क्यों 260 नहीं दे सकते क्या? 240 ही दोगे? जितना पैसा उतना काम और का। सर्विस। अब देखते हैं। इसका ये तो गायब ही है। अरे मत पूछो, बहुत मस्त है, इतना अच्छा काम करता है, कुछ कहने को नहीं है भाई। कहाँ से लेकर आए इसको? बहुत ही चमक धमक दिख रहा है। नहीं जानते, दिल्ली से चांदनी चौक से लाया हूँ इसे। अच्छा, इसीलिए चांदनी जैसे लग रहा है। तभी तो चांदनी की तरह चमक रहा है। अच्छा चलो ठीक है। मैं बिजली जाने के बाद तुरंत पावर सप्लाई देता हूँ। तुमने पावर केबल देखी है कहीं? हाँ भैया, मैंने छत में कल कपड़ा फैलाया हुआ था अपना पैंट। कैसी थी वो केबल? अरे अब लंबी सी काली काली थी, उसमें पैंट फैला दिया था अपना। अरे वो तो फिर खराब हो गई होगी ना? नहीं भैया, बहुत अच्छे से उसको जाता था, फैलाता था, उसको भी अच्छे से रख देता था। अच्छा, फैलाने के लिए उधर से लाए हो? हाँ भाई, मैं सोचा जब तक ये पड़ी हुई है, चलो इसमें से अपना काम ही निपटाया जाए। अच्छा, वो खराब हो जाती है उससे? ऐसा होता है क्या? हाँ हाँ, चलो देखते हैं। देखो भैया, अरे ये हमारी पावर केबल, ये केबल ही लग रही, इतनी लंबी हो गई है ना फैला फैला कर। अब कपड़े हाँ का वजन हो करोगे? या भैया वो वजन तो होगा ही कपड़ा। मैं पावर केबल हूँ, मेरा कार्य एसएमपीएस और मॉनिटर को पावर देना। इसके बाद एसएमपीएस, एसएमपीएस किधर है हमारा? एसएमपीएस किधर है हमारा? एसएमपीएस या भैया एसएमपीएस होता कैसे है? अरे ये एसएमपीएस। यार भैया, मैं इसको पहली बार देख रहा हूँ। अच्छा, हाँ भैया, खरीद कर ला तब नहीं देखे थे क्या? या भैया वो तो हमें स्विच मोड पावर सप्लाई बोल रहा था, लेकिन एसएमपीएस क्या अरे है? इसी को बोलते हैं स्विच मोड पावर सप्लाई। अच्छा अच्छा, ये बात है। हाँ, उसको छोटे नाम में बोल देते एसएमपीएस। अच्छा हाँ, इसीलिए भैया है, पढ़ाई किया नहीं है। मेरा नाम एसएमपीएस है। मैं एसी करंट 220 वोल्ट डीसी करंट में 12 वोल्ट में बदलता हूँ। एक बात है, तुमने एसएमपीएस तो लाया, लेकिन ये लग नहीं रहा है एसएमपीएस जैसा। काहे भैया, ये जानते हो? पीएस भर लग रहा है, इसका गायब ही है। अरे भैया, तो जानते कहाँ से लाया हूँ? नेपाल से लाया हूँ। पोपो सर के साथ गया था नेपाल, वहाँ से लाया हूँ इसे। अच्छा, पोपो सर के साथ गए थे? हाँ भैया, इसीलिए वो पोपो जैसा ही दिख रहा है। शुरू करो। चलो ठीक है, लाए तो, लेकिन इसका कनेक्टर ही नहीं इसमें है, अलग से लाया होगा कनेक्टर इसका। अरे भाई सब कुछ अलग से लाया हूँ। जितना अच्छा पैसा लगाएंगे उतना अच्छा माल मिलेगा, तो सबको अलग अलग लाया हूँ। अच्छा अच्छा, चलो ठीक है, देखते हैं शायद इसी में पड़ा हो कहीं पर, यहीं पर भी। देख लो भैया। भैया ये तो नहीं है। अरे वो नहीं है, वो नहीं है। अरे ये नहीं है, ये है हमारा, ये है। ये है। हाँ, ये ATX है। आपको क्या लग रहा है अब? अच्छा एक बार हमें तुम ये बताओ, तुम ATP कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? कर रहे हैं। क्या कर रहा है? तुम्हें ये भी नहीं पता कि ATX तक क्या है? नहीं, वो जो तुम लाए हो कुछ डिफरेंट सामान लाए, इसलिए पता नहीं चला कि ATX ही है। अच्छा ये बात है। हम सोचे वहाँ पढ़ाई करते हो तो ट्रेनर तुम्हें पढ़ाते ही नहीं है। पढ़ाते हैं ट्रेनर, बट ऐसा नहीं पता था कि ATX भी ऐसा ही होता है। अच्छा मतलब जानकारी नहीं है कि ATX कैसा होता है। ये दिख ही नहीं रहा ना ATX जैसा। दिख नहीं रहा? अरे इतना बड़ा दिख रहा है कि ATX तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा। इसीलिए तो गलती ATX, क्योंकि छोटा होता है, कनेक्टर होता है, और ये कनेक्टर जैसा लगता नहीं है, तो ATX से बड़ा लग रहा है। अरे अमेरिका का लाया हूँ मैं, अमेरिका से इसे लाया हूँ। अच्छा, इसीलिए अमेरिका ने कब इसको लॉन्च कर दिया है? हमको चाहिए, मंगवा देना। तुम्हें नहीं पता क्या
नहीं पता। अरे भैया 19वीं सदी में आया था। अच्छा 19वीं सदी में? हाँ इतना भैया, पुराना मॉडल हो गया। अरे अभी नया नया लॉन्च हुआ है। तूने यार कहाँ यार सोचो क्या यार, कैसे तुम इंजीनियर हो यार भाई। अरे हो जाता है कभी कभी जानकारी। अपनी तुम्हारी खूब बताते हैं। हाँ किसी को बताना नहीं। हाँ मैं भैया, ATX हूँ। मैं SMPS से मदरबोर्ड को पावर सप्लाई देता हूँ। अब हम देखते हैं कि हमारी मदरबोर्ड किधर है। भैया क्या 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 बोला क्या बोला क्या बोला? मदरबोर्ड मदरबोर्ड इसको क्या बोलते हैं और कुछ बोलते हैं क्या? अरे प्लेट जैसे होती है, इस कंप्यूटर की मम्मी बोलते हैं इसको। अच्छा अच्छा अच्छा, मम्मी। हाँ मम्मी। अच्छा अब समझा, मम्मी। हाँ मम्मी। हाँ ढूंढो। हाँ देखते हैं कहाँ है कहाँ है। तुमने वैसे देखा तो नहीं जो इतनी प्लेट जैसी रहती है, सर्कल की प्लेट रहती है वो। प्लेट नहीं है ना, मम्मी को जानता हूँ, मम्मी डेली खाना बनाती हैं। अरे वो मम्मी नहीं चाहिए हमको। इधर है मदरबोर्ड। अरे ये है हमारा मदरबोर्ड। अरे ये तो बहुत ही मोटी प्लेट लाए हो, इधर से लेकर आए हो इसे। अरे देखो कितनी चमक रही है। हाँ इसीलिए पूछ रहे हैं ना कहाँ से लाए हो। इसको भी चांदी चौक से लाए होगा। नहीं भैया, इसे कानपुर से मंगवाया हूँ। कानपुर से? हाँ कानपुर से लाया हूँ इसे। इसीलिए है जैसे कानपुर जैसे दिख रहा है देखने में। मैं मदरबोर्ड हूँ। मैं सभी कंपोनेंट्स को आपस में कनेक्ट करके रखता हूँ। कंपोनेंट्स के हिसाब से डीसी करंट देता हूँ ताकि कंपोनेंट अपने हिसाब से काम कर सकें। रहती है साटा केबल देखा है? हरी हरी। हाँ रहती है, छोटी सी रहती है। कितनी छोटी सी? इतनी? अरे इतनी छोटी नहीं रहती, कुछ इतनी रहती है करीब। अच्छा इतनी बड़ी? हाँ काफी बड़ी रहती है, मिनिमम 1 फुट की तो रहती है। 1 फुट की? हाँ। अरे भैया मैं उसमें कल अपना बोकरी बांधा था। बोकरी बांधा हुआ था कल मैं। अरे तुम्हें कोई वो नहीं मिला साधन से? अरे भैया मैं कहा पाए पाए खराब हो रही, चलो इसी में से बांध दिया जाए। अरे यार तुम आदमी हो कि पहचान? अरे भैया इधर बात सुनिए, नहीं काम ये सही। 1 पंच 2 कार। अच्छा इसीलिए एक ही तो है ही है, मगर कहीं पापा जिससे से काम निपटाया जाए। अगर वो खराब हो गई ना तो 1 पंचे की काट है। अरे ये है हमारी साटा केबल। ये हमारी साटा केबल है। हाँ भैया साटा तो केबल देखो। बेचारी को बांध बांध कैसे खराब कर दिया साटा केबल को। मैं साटा केबल हूँ। मैं हार्ड डिस्क से मदरबोर्ड में कन्वर्ट करके वो डेटा ट्रांसफर करती हूँ। हार्ड डिस्क देखो है तुम कभी का? हार्ड डिस्क कैसी है देखा है? क्या मजाक कर रहे हो भैया? यही हार्ड डिस्क जानता तो मैं तुम्हें यहाँ बुला के लाता। तुम्हारे मजा करने के लिए बुलाया हूँ। क्या देखो ढूंढो जहाँ हो अपने। अरे तुम बात बहुत करते, पहले बात सुनो। जब खरीद कर लाए होगे तो बताया होगा ना उसने कि हार्ड डिस्क है हमारी। ये HDD बोला था। हाँ ऐसे बोलो ना, HDD बोला था अच्छा उसने। HDD बोला था। हाँ चलो देखते हैं, यहीं पर कहीं पड़ी होगी। कैसी होती कैसी भैया है? अरे छोटी सी होती है, इतनी होती है। इतनी बड़ी? हाँ। अच्छा अरे ये है हमारी हार्ड डिस्क। कैसी हार्ड डिस्क? एक तो बहुत भूल लगी हुई है। भूल लगी है। ये नहीं, ये बात ये लो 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 लो। अरे साफ कर दिया बड़ा अभी करके लो। अभी से कनेक्टर नहीं लगेगा। बताओ कितनी भूल लगी हुई है। अरे कनेक्टर देखो। हार्ड डिस्क को मेरा काम डाटा को स्टोर करना होता है और आवश्यकता अनुसार डाटा को उपलब्ध कराना होता है। और मैं प्राइमरी पार्टीशन ड्राइव C में ऑपरेटिंग सिस्टम को सुरक्षित रखता हूँ। तुमने कहीं पर रैम देखी है? पतली सी होती है, इतनी छोटी। रैम? हाँ रैम, उसको रैम बोलते हैं। हाँ हाँ अरे भाई कहीं नहीं देखा हूँ मैं। अच्छा देखी हो? हाँ देखा हूँ। जानते कैसी कहाँ होती है? वो बहुत लंबी सी होती है। इसका मतलब नहीं देखे, वही बोल रहा हूँ छोटी सी होती है, पतली। इसकी लंबी कैसी हो गई? इतनी लंबी होती है। अच्छा हाँ ये देख बताओ, ये देखो ये है हमारे पास। माल में है वो। माल पता नहीं माल में। अरे ये है हमारी रैम, ये है ये हार्ड डिस्क है। रैम रैम यार रैम है कि हार्ड डिस्क है? रैम है रैम। रैम है। मैं रैम हूँ। मेरा कार्य होता है यूजर द्वारा दिए गए प्रोग्राम को रन कराना। ये रैम वैसे लाया कहाँ से हो खरीद? अरे भैया बहुत अच्छी है, जापान से लाया हूँ इसे। इसीलिए लंबी लंबी दिख रही, जापान जैसी अरे जानते हो 1 GB नहीं है ये, 4 GB है। 4 GB। अच्छा 4 GB है? हाँ भैया। मुझे लगा था टीवी ऐसा है। चलो चलो ठीक है। तुमने प्रोसेसर देखा है कहीं पर? प्रोसेसर? हाँ इतना छोटा बिस्कुट जैसा होता है। हाँ
कल तो भी चाय के साथ नाश्ता किया हूँ। अरे वो बिस्कुट नहीं होते, अरे छोटा बिस्कुट जैसा होता है प्रोसेसर। तो यार ऐसे ना बोलो बिस्कुट जैसा हो, तुम बिस्कुट का नाम क्यों ले अरे रहे हो? बिस्कुट जैसा होता है, वो सही से लिसनिंग नहीं करते। अच्छा हाँ, बुढ़ा होकर सुनाई कम देता है। आईटी वाली बुढ़े ना हमारे साथ के पढ़ने वाले हो। किधर है हमारा प्रोसेसर? प्रोसेसर किधर है? अरे ये है प्रोसेसर। हम साथ मैं प्रोसेसर हूँ। मेरा काम यूजर द्वारा दिए गए निर्देश को इनपुट और आउटपुट प्रोसेस को मैनेज करना और एलयू अर्थमेटिक लॉजिकल निर्देशों को प्रोसेस करके देना। इसमें कैश मेमोरी हूँ और एमयू मेमोरी यूनिट जो कि यूजर द्वारा दिए गए निर्देशों को सुरक्षित रखता हूँ। जो कि यूजर जो भी टाइप करता है तो मैं उसको पूरा सेंटेंस बना के दे देता हूँ और वो यूजर टाइप कर देता है। अच्छा ये बताओ, तुम वहाँ से इनको ले तो आए हो। हाँ भैया, अगर मेरा दिमाग प्रिंटर होता, अगर मेरा दिमाग प्रिंटर होता तो मन ब्लूटूथ होता तो मैं भावनाओं को ट्रांसफ़र कर लेता। अच्छा ये बताओ, हाँ भैया। तुमने उधर से ले तो आए प्रोसेस, लेकिन कैसे लाए हो? अरे भैया देखो ना, मैं इनको बहुत चुन चुन के लाया हूँ। देखो जैसे राम लक्ष्मण सीता की जोड़ी लग रही है। तो अभी तो मैं सोच रहा हूँ कि ये ठीक इतना छोटा कैसे हो गया ये? अरे भैया छोटा है लेकिन बहुत काम का है, बहुत खोटा है। छोटा पैक बड़ा धमाका इसका होता है। अरे ऐसे धमाका न करना कि पूरा सीटी उड़ जाए। अब तुमने फैन देखा है? सीपीयू फैन, हीट सिंक। हीट सिंक की फैन? पहले ये बताओ, अरे फैन पूछ छोटा रहा सा होता है। फैन ना? हाँ। अरे फैन देखा हूँ, छत में मेरे लगा हुआ है, डेली हवा खाता हूँ। अरे वो फैन नहीं, उससे छोटा फैन होता है। हाँ, इतना हाँ, छोटा हाँ, CPU बोलते हैं, कितना CPU बड़ा? फैन। अच्छा इतना छोटा? अरे उससे भी छोटा, इतना छोटा होता है। देख लो भाई, मुझे नहीं समझ में आ रहा है कहाँ पर चलो पड़ा एक था। बार देख लेते हैं, एक बार देख लेते हैं। किधर है हमारा फैन? फैन फैन, अरे यही तो है हमारा फैन। कहाँ लुके बैठे थे उतनी देर से? वैसे लाए कहाँ से हो? मैं सीपीयू फैन हूँ। मैं प्रोसेसर को ठंडा करता हूँ। डायल मेरे यूजर ने पेस्ट लगाना भूल गया, प्रोसेसिंग इतना हीट हुआ कि कूलिंग करना भूल गया। वैसे ये लाए कहाँ से हो? प्रोसेस ये हीट सिंक कहाँ से लाए हो? क्यों भैया क्या हुआ, कुछ कमी? अरे बहुत ही तगड़ा दिख रहा है, इसीलिए। ये हाँ, अरे भैया इसे ITI रोड से लाया हूँ, फतेहपुर से। अच्छा हाँ भैया, ले आए क्या अकेले इसको? अकेले नहीं आया था, इसको जो है कोरियर द्वारा मंगाया हूँ। कोरियर द्वारा? हाँ, अगर अगर इतना मोटा है ये। हाँ, कहीं ऐसा ना हो कि इसको प्रोसेसर के ऊपर कर दिया जाए तो प्रोसेसर टूट जाए। नहीं भैया, प्रोसेसर लंबा से लाया हूँ ना, पतला देखने में लेकिन लंबा है, कंट्रोल कर लेगा। अब देखते हैं। क्या भैया बोले? शुरू कर, नौवा बाग? शुरू कर, अरे नॉर्थ ब्रिज। शुरू कर। नॉर्थ ब्रिज? हाँ हाँ, अलग से होता है ना इतना छोटा सा। अच्छा। ब्लैक कलर का होता है वो। नॉर्थ ब्रिज हमारा किधर है? नॉर्थ ब्रिज। अरे ये है हमारा नॉर्थ ब्रिज। कहाँ से लेकर आए इसको? अरे भैया न पूछो, बहुत दूर से लाया हूँ इसे। कहाँ से? अरे न पूछो, इसको वहाँ गया था, जाते जाते समझ लो मैं रोने लगा था, इतनी दूर से लाया हूँ। अच्छा, रूस से लाया हूँ। तो अभी तो है ये नॉर्थ नहीं लग रहा, सिर्फ ब्रिज बनाने लायक लग रहा है। बहुत तगड़ा है, इसके ब्रिज में काम कराने के लिए लग रखती हूँ। अरे भैया बहुत अच्छा है यार, जानते हो पावर बहुत कम लेता है। अच्छा, पावर बहुत कम लेता है? हाँ। देखने से तो नहीं लगता बहुत ही ज़्यादा लेता होगा पावर। मैं नॉर्थ ब्रिज हूँ, मेरा कार CPO रैम AGP को मैनेज कराता है और यूजर द्वारा दिए गए निर्देशों को। तो हमारा साउथ ब्रिज किधर है? साउथ ब्रिज किधर है? अरे ये है साउथ ब्रिज। इसको कहाँ से लेकर आए हो?
भैया इसे चाइना से लाया हूँ। इसीलिए वो चाइना जैसे चल रहा है, एकदम ढीला ढाला ना जो है उसको तो देख कर इसको कहा चाइना से लेकर आए हैं। अरे वही कहते हैं गया पैसा के कम हो गया था तो मैं कहा चलो इसी से काम चलाया जाए, तभी चाइना का उठा लाया माल। मैं कहा चाइना का माल टिकाऊ नहीं तो चलता अच्छा है, यदि चल गया तो। चलो पता है चाइना का माल ज़्यादा टिकता नहीं, इस बात नहीं जानना। अच्छा हाँ ये बात तुम्हारे हाँ हमारे तुम्हारे में बात में रहे, दूसरे को न जानने में समझ में आए। बताना। अब मैं साउथ ब्रिज हूँ, मेरा कार इनपुट आउटपुट को मैनेज करना है। अब हम देखते हैं मॉनिटर हमारा किधर है। मॉनिटर किधर है, मॉनिटर किधर है? देखा है तुमने मॉनिटर टीवी जैसा होता है वैसे? क्या? हाँ भैया देखा, दहेज में मुझे मिली थी। अरे वो वाली टीवी नहीं, फिर कौन सी? जब गए वो खरीदने को उधर मॉनिटर होगा ना फीचर, मतलब कि हल्का होता है वो। अच्छा इतना बड़ा? हाँ इतना होता है। हाँ उसको तो देखा था। हाँ बड़ी मात्रा भी उसकी हो सकती है बट हल्का होता है। अच्छा अच्छा अच्छा। वो टीवी दहेज वाली न दे देने हमको, उससे पहले मैंने बेड में रख दिया है। अच्छा देखते हैं किधर है। अरे ये है हमारा मॉनिटर। कहाँ का मॉनिटर है? यहीं खड़ो। ये मॉनिटर वैसे है कहाँ का? भैया ये लखनऊ के चोर बाजार का है। चुरा कर नहीं ले आए वो, चोर तो सही लग रहा है कहीं देखने से। नहीं भैया इसको देख के अच्छा ऊपर नीचे सबसे देख के इसको लाया हूँ मैं। बहुत चला कर तो नहीं लाए, कम से कम चला लेते, देखना नहीं जरूरी होता उसको देखने में बहुत चलाना। अच्छा लग रहा था, ले आया। मगर बहुत अच्छा है ये, देखो। ये कैसे अच्छा लग, मुझे चोर लग रहा है देखने से। चोर बाजार का जरूर है वो। मैं मॉनिटर हूँ, मेरा कार्य यूजर द्वारा दिए गए निर्देशों को डिस्प्ले करना। लाखों होंगे निगाहों पे एक बार पिक तो करो, लाखों होंगे निगाहों पे एक बार पिक तो करो, मेरे प्यारे से आइकन को एक बार डबल क्लिक तो करो। अब देखते हैं। डीजे केबल देखा है तुमने? बीच में ये क्या होती है? अरे केबल होती है दोनों साइड, उसमें वो होता है कनेक्टर और पतले पतले सुई जैसे कण उसमें निकले होते हैं। अरे भैया सब ये मुझसे पूछना था तो मैं तुम्हें किस लिए लाया हूँ, मुझे कुछ नहीं पता क्योंकि है। रखा तुमने है ना, ये स्टोर है तुम्हारा कि भंगार घर? अरे भैया देखो मैं बहुत चुन चुन के सफाई किया हूँ यहाँ पर। अच्छा तभी इतने चुन चुन के दिख रहे हैं लोग। अच्छा ये है हमारी डीजे केबल। वैसे इस डीजे केबल को लाए कहाँ से हो? इससे नहीं जानते? मैं तो नहीं जानता इसको। अरे भैया ये पेरिस से आया है। पेरिस? हाँ भैया। तब ये रिस रिस की तो हो गया है, देखने में रिस गया है पूरा। चलो मेरा नाम बीजे केबल है। बीजे केबल है जो जिसका कार मदरबोर्ड से मॉनिटर को जोड़कर उसमें डिस्प्ले देना होता है। चलो अब हम देखते हैं हमारे यूएसबी किधर है। यूएसबी। अरे भैया मदरबोर्ड है तो मदरबोर्ड में यूएसबी लगी होगी ना? हाँ हाँ, अरे रोज मैं भूल ही गया था। थैंक्स याद दिलाने के लिए, धन्यवाद। अब देखते हैं छोटी छोटी गलती बोले। कीबोर्ड देखा है, तो बहुत सारी की होती है, बटन जैसे होती है। हाँ इतना होता है। अच्छा वो हाँ कीबोर्ड। भैया मैं उसमें हारमोनियम सीख रहा था। ये हारमोनियम है। अरे वो सीखने का कार्य नहीं आता, फिर क्या करने के जब कंप्यूटर चलाया जाता है ना तब उससे लिखा जाता है, कोई भी टेक्स्ट कोई मैटर होता है उससे इंस्ट्रक्शन दिया जाता है। दिमाग खराब कर गए हो। ये बताओ ना उसमें कापी है ना पेन है ना, वो लिखता कैसे है? अरे जब उसको कंप्यूटर में लगाओगे तब तो लिखेगा, कंप्यूटर में लिखेगा, हाथ में थोड़ी लिखेगा वो। इनपुट देता है। हाँ इनपुट देता है। बताओ ना। मैं यूएसबी पोर्ट हूँ, मेरा कार्य है एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइसों को कनेक्ट करना, जैसे कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर, पेन ड्राइव आदि। अरे ये कीबोर्ड लाए कहाँ से हो वैसे? क्यों भैया? आधा की दिख रहा है, आधा बोर्ड दिख रहा है, इसलिए पूछ रहे हैं। अरे ये राधानगर के चौराहा से लाया हूँ। वो आधा की ले रहा हो, बाकी बोर्ड नहीं से लगा लिए। क्या? मेरा नाम कीबोर्ड है। मेरे से यूजर मतलब इनपुट देते हैं। मैं एक इनपुट डिवाइस। अब तुमने माउस देखा है? छोटा सा होता है, वैसे चूहा जैसा होता है। चूहा? अरे यार भाई चूहा की बात ना करो। मेरे घर में इतने चूहे हैं कि मैं रात में चूहों को मारता रहता हूँ। अरे वो चूहे नहीं, माउस होता है, छोटा सा चूहा डिवाइस होता है वो। डिवाइस? हाँ कितना बड़ा होता है? कितना बड़ा? अरे उतना नहीं, छोटा होता है, जितना चूहा होता है ना उतना ही होता है। चूहा की पूंछ होती है, उसके भी पूंछ होती है। और उसमें वायर लगी होती है पूंछ जैसे, समझ लो पूंछ ही है वो। देखो कहीं पे पड़ा होगा। हाँ देख रहे हैं। अरे ये है चूहा।
अरे ये है चूहा। हाँ इतना बड़ा कहाँ से लेकर आए, इतना मोटा ताजा चूहा लेकर आए। इसको कैसे चलाओगे? जानते भैया ये राज की बात बताते नहीं है, ये जानते हो 1 कुंटल चावल खा गया है मेरा। क्या बात कर रहे हो, ये खाता भी है? हाँ इसको देख के सारे घर के चूहे भाग गए हैं। मैं नहीं मानता, कैसे खा सकता है, तो डिवाइस बिजनेस चलेगा ना। अरे भैया खाता है, तुम्हें प्ररूप करे बताओ, देखना है ये देखो बोला। अरे किसी को मारोगे तो बोलेगा ही। अरे भैया देखो ये लोग कहाँ बोल रहा है, इसको देखो, इसको बोलेगा ये। मतलब चूहा के साथ एक चूहा फ्री लेकर आया। कभी जाके सारे चूहे भाग जाते हैं। अच्छा इसीलिए है वो दिख रहा है चूहे जैसा है। हमारे लिए कुछ डिस्काउंट मिलेगा? अच्छा ठीक। मैं माउस हूँ, मैं यूजर के कामों को आसान बनाता हूँ और मैं एक इनपुट जो है। अब हमने अपना सारा कंप्यूटर असेंबल कर दिया है। असेंबल हो गया भैया? हाँ ये सारे कनेक्ट हो गए हैं। जल्दी चलाओ, टाइम अनुज, 11 हो गए, 12 बज गए हैं, अब मुझे सोना भी है। एक बात चेक कर लेते हैं, कैसे चल रहा है असेंबल किया और देखते हैं। हाँ चलो भैया। इधर है, ये है हमारी एक्सटेंशन बोर्ड। अब हम इससे देखते हैं, एक बार बटन प्रेस करते हैं और जाकर देखते हैं। अब बटन हमने प्रेस कर दिए, देखते हैं चल रहा है कि नहीं चल रहा है। कीर्ति के पास जाना तुम कहाँ से पोस्ट करके आए बताओ? क्या संपर्क में पावर केबल ही लगा, चला गया मॉनिटर को देखने, तो वहाँ पे डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं आ रहा है? भैया क्या हो रहा है इसके साथ? सुनाई दे रहा है क्या आपको? वो तो कंपोनेंट मिल रहे हैं। कहाँ गए? देखते हैं। अरे ये केबल नहीं लगी यार। क्या यार भैया कैसे हो गए यार? एक सेकंड थोड़ी इसको ऑफ कर दे इधर से। अरे यार अरे बंद कर देते हैं यार इधर से। अच्छा भैया इधर ये बताओ। अरे यार आप कनेक्ट एक बार चेक कर लेते हैं। बताओ तुम्हें वीडियो जी के बारे में क्या पढ़ाया गया था? अरे काम करना है तो ग्लव्स पहन लेना चाहिए। अब करंट मारेगा, ग्लव्स पहन लेना चाहिए ना। मिस्टेक हो गई थी, गलती से ध्यान नहीं दिया इस बार। चल इस बार ट्राई करते हैं। ऑन कर दिया, अब देखते हैं पावर आ रहा है कि नहीं, चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अरे भाई हमको सोते हुए जगा दिया, आराम से सो रहे थे। मैं हूँ बायो पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। मेरा काम यह है कि मैं सारे कंपोनेंट को चेक करता हूँ कि वो सही से कार्य कर रहा है या नहीं। चलो चेक करते हैं प्रोसेसर से। प्रोसेसर सही हो? सही से चल रहे हो? भैया नाम ठीक ठाक? पंखे अरे थोड़ी तेज चलाओ। भैया अरे संख्या में हो तुम तो। कनेक्टेड सही है। एटीएस कनेक्टेड, मदरबोर्ड एक साथ, खाना पीना मिल रहा है। अरे बहुत कमजोर हो गए हो। पहले खाना बनाने के थे, पहले DDR1 था तो उसको 2.8 देते थे, DDR2 को 1.8 देते थे, DDR3 को 1.5 देते थे। अब हमको 1.2 ही देते हैं। काम ज़्यादा करवाते हैं, खाना कम देते हैं। काम ज़्यादा खाना कम। चलो भाई काम करो, काम तो करना पड़ेगा। अरे विकास कहाँ है भाई? वो यार बेटा सिग्नल हमारा आ जाओ, ओएस को लेकर जाओ रैम के पास। अब भाई हमारा काम खत्म, हम चले सोने। मैं ओएस हूँ। मेरा काम ये है कि मैं वो यूजर और हार्डवेयर और यूजर के मध्य इंटरफेस कराता हूँ। कंप्यूटर में सबसे पहले लोड होने वाला प्रोग्राम हूँ और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को रन कराता हूँ। मैं सिग्नल डाटा हूँ
और मैं यूजर द्वारा दिए गए कमांड को सिग्नल के माध्यम से डाटा ट्रैवलिंग कराता हूँ। अरे भैया देख रहे हो, इसमें तो मॉनिटर थोड़ी थोड़ी दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हमने सही असेंबल किया है। किया भी रहा है यार। हाँ आ रहा है। हाँ थोड़ी थोड़ी मॉनिटर आ रहा है जेब से कंप्यूटर आपका। हाँ कंप्यूटर से भैया आने होगा यार। चेक करते हैं इसमें कोई इंस्ट्रक्शन बताओ क्या देखना चाहते हो। भैया कोई गाना सुनवा दो हमें। गाना? हाँ अच्छा सा गाना सुनवा दो। कैसा गाना? कुछ कैसा चाहिए? गाने में तो कई क्वालिटी होती है भैया। डीजे में सुनेंगे हम, डीजे मिक्सिंग। अच्छा गाना भी कि डांसिंग भी? भैया यार डांसिंग हो जाएगा तो और मजा आ जाएगा। पहले एक बार गाना में ट्राई करते, नहीं होगा तो फिर डांसिंग में करेंगे। एक बार देखो हम इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं अभी कीबोर्ड से अपने। प्ले द सॉन्ग। सिग्नल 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 ओएस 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 रैम रैम टू प्रोसेसर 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 सैटलिस्ट मॉनिटर। अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, यार ने ही लूट लिया घर यार का। क्या यार तुम ये भर कैसा यार गाना मैंने बोला अच्छा तो गाना तुम ये क्या बोलने वाला गाना लगा दिया यार। अभी चेक कर रहे थे जल्दी गाना आ गया हो यार। अरे यार पूरा मूड डिस्टर्ब कर दिया। पेन ड्राइव से स्पीकर अच्छा था यार, सुर बहुत अच्छा निकल रहा है। अरे इससे तो पता होगा कि मुझे संभल के सही किया है, चल तो रहा है। अभी बात से कर दे। ये एप्लीकेशन आ गया। मैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो यूजर के अनुसार दिए गए सूचनाओं पर कार्य करता हूँ, जैसे ऑडियो प्लेयर, वीडियो प्लेयर, MS एक्सेल, MS वर्ड। अब इस बार हिंदी सॉन्ग सुनते हैं। अरे हिंदी सॉन्ग एक बार ट्राई कर लेते हैं कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। एक बार उस बार काट दिए तो ये आनंद भी नहीं आया। एक बार अच्छा उतनी देर से मैच कर रहा है, थोड़ी देर एंजॉय तो कर लें। अच्छा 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 तो देख लो हिंदी सॉन्ग। नॉट विथ सिग्नल सैटलिस्ट नॉट विथ ओएस प्रोसेसर मॉनिटर। तुमने सोच रखा था मोहब्बत ना करेंगे, किसी को दिल नहीं देंगे, किसी पे ना मरेंगे, तुम्हारी मस्त आंखों ने कमाल कर डाला, कैसी दोस्त है आवाज है भैया। हंस गया। अरे भैया 45,000 रुपए का लाया हूँ इसे। क्या बात कर रहे हो? हाँ यार भैया अरे ये तो बहुत महंगा ले आए हो, कहाँ से लाए हो? चाइना से लाया हूँ। अब तो ऐसा ही होगा, कोई चाइना से लाते हो, कोई नेपाल से, कोई कहीं से, इसलिए तो ऐसा हो जाता है चलने में। पेन ड्राइव लेकर लाता हूँ। हाँ लेकर आप पेन ड्राइव। इधर। अरे ये कहाँ गई मेरी? भैया ये है पेन ड्राइव। कहाँ से इस पेन ड्राइव को लाए हो? पेन ड्राइव ऐसी होती है। अरे भैया देखो पेन जैसा तो दिख रहा है, पर ड्राइव नहीं दिख रही इसकी। कहाँ है ड्राइव? भैया ऊपर से पेन है, नीचे से ड्राइव है। ड्राइव है ये। ड्राइव। हाँ भैया मैं पेन ड्राइव हूँ, मैं डेटा को स्टोर करता हूँ और कंप्यूटर में प्रदान करता हूँ। चलो इसको अब लगा दीजिए इसी पोर्ट में। हाँ लगाओ भैया। देखो सही है, क्रैप तो नहीं हो गई लाने में। करप्ट तो नहीं होगा, ये वैसे दिख रही है करप्ट जैसी है, कैसे चल रही है? करप्ट हो जाएगी अभी। सुलेमान नहीं सुलेमान। आप थोड़ा लेकिन भाई तुम ऑटोमेटिक इसके पैर भी आए, हाथ भी है। आया कैसे? अरे तुम टेंशन ना करो, जो मुद्दतों से चली आ रही है उसको रिपीट कर देंगे। आज इस वायरस को हम अपने कंप्यूटर से अभी हम एंटी वायरस इंस्टॉल कर दे रहे हैं।
अच्छा ऐसा है। हाँ, इसको मार मार के भगा देगा इधर से। जैसा कि मैं एक मालवेयर वायरस हूँ। सिस्टम की जो इन्फॉर्मेशन होती है या सिस्टम जो ख़राब होता है या स्लो चलता है उसकी परफॉर्मेंस को लो करना, वो एक वायरस का काम होता है, मालवेयर वायरस होता है। तो देखिए ये मालवेयर अपनी बहुत सारी कॉपी कर देता है। अच्छा, ढूंढना पड़ेगा। एंटीवायरस हम इसमें इंस्टॉल कर दे रहे हैं। दिखाओ वायरस को एंटीवायरस से वो करते हैं। एंटीवायरस इंस्टॉल करो। एंटीवायरस किधर गया हमारा? ये हमारा दिस इज माय एंटीवायरस। ये एंटीवायरस है। हाँ, ये एंटीवायरस ये है एंटीवायरस। न्यू वर्जन आया भी है, इतना छोटा सा होगा। अरे नहीं, अब इतना बड़ा मालवेयर उसको बड़ा तो वायरस बनाना पड़ेगा, नहीं कैसे उसको निकालेगा? हाँ ये भी बात सही है भैया। मैं एक एंटीवायरस हूँ। मैं वायरस को फाउंड करता हूँ और उसको निकाल के फेंक देता हूँ और कंप्यूटर को स्वच्छ प्रदान करता हूँ। अब जैसे इसको इंसान का वायरस को लगाते हैं आप। अभी देखना, अभी थोड़ी देर बाद एंटीवायरस ढूंढ कर लाएगा उनको, कहाँ पर हमारे कहाँ इसने कॉपी किया है। हाँ, ये देखो हमारा, ये है मालवेयर। ये है मालवेयर। हाँ, अरे भैया ऑटोमेटिक ये है, इनको बुलाया नहीं जाता, ऑटोमेटिक खाकर चले जाते हैं। ऐसा भी कब दोबारा न जाने का है। हाँ, ये बिना बुलाए हुए मेहमान है ना, इनको हटा देते हैं, इधर से भगा देते हैं। जल्दी भागो, जल्दी डिलीट करते हैं। अब एंटीवायरस का काम खत्म। वायरस हैज बीन डिलीटेड। अब देखते हैं इसको, एक बार अच्छे से चलाते हैं। बताओ क्या चलाना चाहते हो? भैया अब अच्छा सा मस्त सदाबहार गाना हिंदी में सुनाओ। सदाबहार सॉन्ग? हाँ भैया, अब ठंडा दिमाग को ठंडा हो जाए। अच्छा, सदाबहार सॉन्ग हिंदी। प्रोसेसर मॉनिटर कितना प्यार तुमको करते हैं हम, क्या जान लोगे हमारे सनम, कितना प्यार तुमको करते हैं हम, तूने तो जाना दीवाना किया है, बस इसको ऑफ करते हैं। ये मारा बोल रहा है, नहीं मजा आ रहा है। ठीक है, वो चल तो रहा है। हाँ, चल तो रहा है।